तो अखिल भाई के गोट फार्म पे हम आ चुके हैं और ये शॉर्ट वीडियो रहेगा। जिस किसी भाई को चाहिए बरबरी बकरियों लॉट आ गया है, आप ले सकते हैं। और अखिल बरबरी गोट फार्म का जिसका एड्रेस है उत्तर प्रदेश शहर मथुरा के अंदर रिफाइनरी गेट नंबर 9 पे बरबरी बकरियों का भी लॉट आ चुका है। किसी भी भाई को चाहिए हो तो कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्प्ले में दिख रहा है, आप ले सकते हैं। फार्म का एक लुक देख सकते हैं आप, ये है फार्म का एक लुक। और ये बकरियाँ इसमें टैडी भी हैं, ब्रीडर भी है, 20 बकरियाँ प्लस 2 बड़े ब्रीडर का ये लॉट है। किसी भी भाई को चाहिए हो तो कॉन्टैक्ट नंबर डिस्प्ले में दिख रहा है, उस पर ले। 1-2 पीस लेने वाले भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ट्रेन से डिलीवरी प्रोवाइड करा दी जाएगी ऑल ओवर इंडिया के साथ में। जहाँ जहाँ के लिए ट्रेन अवेलेबल होगी वहाँ के लिए आपको डिलीवरी दे दी जाएगी।